الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور وقال تعالى إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. محترم حاضرین, ہم لوگ دین کے بنیادی اسباق اور ابتدائی دروس کے طور پر یہ پڑھتے رہتے ہیں, دہراتے رہتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے اس جہان کو, اس کائنات کو, ہم کو اور آپ کو بے مقصد پیدا نہیں کیا. افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون. کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ ہم نے تمہیں عبث, بیکار, بے وجہ پیدا کر دیا اور تم کو ہماری طرف لوٹ کر آنا نہیں ہے؟ فتعال اللہ الملک الحق. تو اللہ کی ذات جو الملک ہے, بادشاہ, شاہ مطلق ہے, حق ہے, اس کی ذات سے ایسا کوئی کام ہو جو بیکار ہو, بے مقصد ہو, وہ اس کی ایسے کاموں سے بہت بلند و بالا ہے, ایسا نہیں ہو سکتا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے اولو الالباب بندوں کا تذکرہ کرتے ہوئے کہا کہ وہ آسمان و زمین میں دین و رات کی گردش میں غور کرتے ہیں اور کہتے ہیں ربنا ما خلقت ھذا باطلا ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب الذین یتفکرون فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار. ہاں, اس کے بعد وہ جب غور و فکر کرنے کے بعد جس نتیجے پر پہنچتے ہیں, وہ نتیجہ کیا بتایا؟ ربنا ما خلقت ھذا باطلا, کہ پروردگار تو نے یہ کائنات, یہ زمین بلا وجہ اور باطل, بے مقصد نہیں بنائی, تو اس سے کہیں زیادہ بلند بالا ہے. فقنا عذاب النار, تو نے مقصد کے تحت بنائی ہے, یہاں امتحان ہو رہا ہے, تو اس کا نتیجہ نکلنے والا ہے کامیابی اور ناکامی کی شکل میں. ناکامیاب ہونے والا جہنم میں جائے گا, تو مجھے جہنم سے بچا, مطلب بے مقصد زندگی گزارنے سے بچا. اس زندگی کا مقصد کیا ہے, یہ بھی ہم بار بار پڑھتے دہراتے ہیں, جانتے ہیں ایک ایمان والے کی حیثیت سے, غیر مومنین نہ جانے الگ بات ہے. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم ايكم احسن عملا. یہ دو جگہ کی آیتیں میں نے پڑھی جو سب کو یاد ہوگی, کہ اللہ نے موت و حیات کو پیدا کیوں کیا؟ تاکہ یہ آزمائے کہ عمل کے اعتبار سے کون بہتر ہے. عمل کے اعتبار سے بہتر کون ہوگا؟ جو اللہ کی عظمتوں, اس کی کبریائی, اس کی جلال, اس کی وحدانیت کو جان کر اپنے آپ کو اس کے حوالے کر دے. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, میں نے جن و انس کو محض اس لیے پیدا کیا کہ وہ صرف میری عبادت کریں. اس کی عظمت و کبریائی کا سکہ دل میں بٹھا کے اپنے آپ کو اس کے سامنے جھکا دے. عبادت عاجزی اور تذلل کو کہتے ہیں. یہ زندگی کا مقصد ہے, دنیا بیکار نہیں ہے, یہ ہم ابتدائی سبق کے طور پر پڑھتے ہیں. لیکن آپ غور کیجئے کہ کیا آج کی زندگی, دوسروں کی بات چھوڑیے, غیر مسلمین کی بات جو اس سے ناواقف ہیں, ہم اور آپ اپنا جائزہ لیں, محاسبہ کریں کہ کیا ہماری زندگی اسی مقصد کے تحت گزر رہی ہے جس مقصد کے تحت اللہ رب العالمین نے ہمیں, آپ کو, کائنات کو بنایا. معلومات بہت ہے, انفارمیشن ٹیکنالوجی, آئی ٹی کا زمانہ ہے. ہاں, بٹن پر لائبریریاں ہیں, آپ دبائیں اور کون سی کتاب دیکھنی ہے دیکھ سکتے ہیں. معلومات کی کمی نہیں ہے. لوگ علماء کے اندر نقص اور نقد کا پہلو نکال لیتے ہیں, تو معلومات کی کوئی کمی نہیں ہے. لیکن عملی زندگی میں, پریکٹیکل لائف میں, کیا ہمیں یہ بات نظر آتی ہے کہ انسان یا انسانوں کا ایک گروہ یا وہ طبقہ جو قرآن و حدیث کو مانتا ہے, جو زندگی کے مقصد سے واقف ہے, وہ اپنے مقصد پر کاربند ہے, دکھائی دیتا ہے,
मुझे तो ऐसा लगता है कि हम में, मैं ही नहीं, आप और हम भी गौर करें, अगर देखें तो ये नज़र आएगा कि सब कुछ जानने के बावजूद हमारी जिंदगियां बेमकसदियत का शिकार है, बेसमती का शिकार है। हमारे यहां मिशन वर्क या वो एक मकसदियत वाले इंसान के जहन और दिमाग में, उसके किरदार में जो बात होनी चाहिए वो नजर नहीं आती। हम जिंदगी को अगर यूं कहें कि इंतहाई लाइट ले रहे हैं, संजीदा हैं ही नहीं जिंदगी के मामले में। कोई शख्स जिंदगी की राह मुतय्यन करने में क्या मेहनत करता है, कितने लोग हैं हम में से, जहां यहां जितने लोग बैठे हैं ज्यादातर हम कहेंगे मुस्लिमतुद्दार हैं, घर के मुसलमान, मुस्लिमतुल इख्तियार या अकीदे के उलमा कहते हैं, इख्तियार वाले मुसलमान नहीं है कि जानबूझकर, समझकर कुरान हदीस या दीन की सच्चाई को समझकर उसे कबूल किया हो, अला वजहिल बसीरा माना हो। माँ बाप जो मसलक में, जो मसलक को मानते हैं, बेटा उसी मसलक को फॉलो कर रहा है, जो जिस तरीके पर चल रहा है, रस्म रिवाज रीत, जिस माहौल, जिस शहर में पैदा हुआ वहां की रीत रस्म को बिला तरद्दुद इख्तियार करता है। यहां शऊर और मकसदियत को अपना रहनुमा और मशाले राह बनाकर उसकी रोशनी में यह नहीं देखता कि मैं इसको जो अंजाम दे रहा हूं ये सही है या गलत है। अब आप इस तनाजुर में गौर कीजिए, एक तो वो लोग हैं जो गैर मुस्लिम हैं, वो मकसद से ही नावाकिफ हैं, दूर दराज हैं, बेसमती का शिकार, और एक वो है जो मुसलमान हैं। इसमें कितने मसलक हैं, कितने मनहज हैं, हाँ, उन मनाहिज में से कौन सा मनहज किसका है? हर कोई इस बात पे मुतमईन है कि हमारे बाप दादा, हमारे उलमा, हमारे गिर्दो पेश के लोग ये मानते हैं, हम भी मान रहे हैं, और कुछ तसल्ली की बातें देकर अपने आप को फरेब देता है, जबकि जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान मुबारक चमक रहा है रोशनी की तरह, हर एक जानता है कि इस उम्मत के 73 फिरके होंगे, सब जहन्नम में जाएंगे सिवाय एक के। क्या ये मजाक है? हमने इसे संजीदगी से लिया ही नहीं, मुसलमानों की अक्सरियत संजीदगी से इसे लेती ही नहीं है। मैं ऐसा मानता हूं कि अगर संजीदगी से मुसलमानों की अक्सरियत इस फरमान पर और ऐसे बहुत सारे फरामीन जो कुरान में है, अहादीस में है, फितनों के अदवार से मुतालिक अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो पेशीन गोइयां हैं कि हमारे ही दरमियान से कुछ लोग पैदा होंगे, हमारी जबान में गुफ्तगू करेंगे, दाढ़ी कुर्ता लंबा सब कुछ होगा, यानी मैं अपनी तशरीह के साथ कह रहा हूं, लेकिन वो जहन्नम के दरवाजों की तरफ दावत देने वाले होंगे, उनसे बचना, क्या रसूलुल्लाह सल्लम ने यूं ही बयान कर दिया? हम संजीदा ही नहीं है। कितने मसलक के लोग हैं, इस फरमान की बुनियाद पर क्या वो चौंकते हैं, गौर करते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस खतरे से हमको आगाह किया था, उन खतरात को समझकर हमें उससे अपने आप को बचाना चाहिए। मनहज के रास्ते में नमाज, रोजा और दीगर सारे मसाइल अकायद व अमाल के ले लीजिए, उन सबसे पहला रास्ता, पहला मकाम और पहली जरूरत इस बात की है कि हम अपना रास्ता तय करें, मनहज और अकीदा तय करें कि कौन सा सही है। मैं अक्सर ये मिसाल देता हूं कि अगर आप कहीं सफर करने के लिए जा रहे हैं तो जो मंजिल आपने मुकर्रर की है, बेंगलोर से अगर आपको बम्बई जाना है, तो आप ट्रेन में, बस में, उसी प्लेटफॉर्म और उसी गाड़ी में जाकर बैठते हैं जिसके बारे में ऐलान होता है, बोर्ड लगा रहता है या मालूम होता है कि ये हमारी मंजिल पर जाएगी। अगर आपको मुंबई के का सफ़र करना है तो आप चेन्नई या मद्रास के की ट्रेन में नहीं बैठेंगे, गलत प्लेटफॉर्म पर नहीं जाएंगे। लेकिन जिंदगी की इस राह में अल्लाह के रसूल ने बताया जन्नत का रास्ता एक है, कुरान ने कहा वान नहाजा सिराती मुस्तकीमन फत्तबेऊ, ये मेरा सीधा रास्ता, इसी की इत्तेबा करो, एक रास्ता। यहां हमको फिक्र ही नहीं है जो जिस प्लेटफॉर्म पे कहता है कि किसी भी गाड़ी में बैठ जाओ, रास्ते अलग अलग हैं, मंजिल सबकी एक है, क्या ये दुरुस्त हो सकता है? एक चौराहे पर चलने वाला आदमी, चौराहे पर चलने, चार रास्तों पर चलने वाले एक ही मंजिल पर पहुंचेंगे? दुनिया के अजीम तरीन झूठ में से एक है। इसीलिए अल्लाह के नबी और कुरान ने हमको बार बार एक दुआ सिखाई कि हर नमाज, हर रोज, हर नमाज की हर रकअत में पढ़े इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। शेखुल इस्लाम अल्लामा इब्ने तैमिया कहते हैं कि इस दुआ की हमें सबसे ज्यादा शदीद जरूरत है, इसीलिए इसको सबसे ज्यादा ताकीद से सिखाया गया, यह सबसे ज्यादा नफा बख्श, सबसे ज्यादा जरूरी, मुफीद और अहम दुआ है कि बंदा सिरात मुस्तकीम की जुस्तजू में हमेशा रहे। एक तो वो जो कुफ्र और शिर्क की राहों पर चलते हैं, मुसलमान होते हुए बहुत सारे बिदात और खुराफात और नई नई राहों पर चल पड़ते हैं, उनसे बचना। फिर उनसे बचने के बाद जो है, अगर आपको सही मनहज मिल भी गया तो मुतमईन रहने की जरूरत नहीं है। आज हम देख रहे हैं कि कुरान और हदीस को मानने का दावा करने वाले कितने लोग ऐसे हैं जो कुरान और हदीस की मकसदियत और उसके तकाजों से बहुत दूर है, बहुत दूर है। अगर वक्त होता तो इस तनाजुर में हम देखते कि मुसलमानों की जमातों को अगर हम तज्जिया करें,
तीन चार चीज़ें गौर से देखें कि ईमान होना चाहिए, ईमान व इस्तेकामत, हाँ, इज्तिमाईयत, मनहजियत, ये सिर्फ तीन चीज़ें, और भी बहसें हो सकती हैं। अगर आप गौर करें और सारी जमातों को का जायज़ा लें कि क्या किसी जमात में मजमूई तौर पे, इंफरादी तौर पे है, ये तीनों चीज़ें नुमाया तौर पर नज़र आती है, कहीं इस्तेकामत है, कुछ लोग काम कर रहे हैं, दीन का काम, दावत का काम, फजाइल आमाल फैला रहे हैं गांव गांव, बस्ती बस्ती, घर घर, हाँ, उनके यहाँ इज्तिमाई वर्क भी है, काम भी है, लेकिन मनहजियत नहीं है, अकीदा नहीं है। ऐसे और लोगों को हमारे यहाँ मनहजियत है तो इज्तिमाईयत नहीं है, इस्तेकामत नहीं है, इससे बहुत दूर हैं, और ऐसा लगता है समझने के लिए तैयार भी नहीं है, संजीदा भी नहीं है। मैंने जो कहा इब्तिदा में कि मकसद हयात हमको मुखलिस बनाता है कि अल्लाह ताला के लिए जीना और मरना सीखें, लेकिन ये इखलास कहीं खो गया। इसी बात को एक जो मैंने तमहीद पेश की, दूसरे तनाजुर में गौर कीजिए, मैं सिर्फ इशारा करूँ, आप बहुत सुनते और जानते हैं, सहाबा इकराम रिदवानुल्लाह अलैहिम अजमईन ईमान लाए, उनकी जिंदगियां कैसी बन गई और हमारी जिंदगी कैसी है। उमर फारूक बार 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 मुतअद्दद मरतबा ज़बाने रिसालत से जो झूठी नहीं हो सकती जन्नत की बशारतें मिली, उमूमी तौर पे बद्री सहाबा में फलां अहले क्या नाम है बैत रिजवान में है वहां भी मिली, नाम लेकर भी और मुख्तलिफ मौकों पर बशारतें मिली, लेकिन हम आपको देख रहे हैं जगह जगह, अपने अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से कहते हैं कि काश कयामत के दिन, पूरी पूरा मुकालमा नकल नहीं कर सकता, वक्त नहीं है, काश कयामत के दिन मुझे बराबर बराबर छोड़ दिया जाता, जन्नत ना मिलती ना मिलती, जहन्नम से रिहाई मिल जाती। नमाज जनाजा पढ़ाने के लिए खड़े हुए, पलट कर देखा तो हज़रत हुदैफा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वापस जा रहे हैं, साहिब सिर्र रसूल, रसूलुल्लाह सल्लम के राजदार कहलाते थे, मुनाफिकीन के बारे में बहुत जानकारी रखते थे। नमाज के बाद गए कि क्या ये जिसका हमने जनाजा पढ़ा ये भी मुनाफिक था? ईमानदारी से बताओ कि कहीं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरा नाम भी तो मुनाफिकीन की फहरिस्त में नहीं दर्ज करवाया, जिक्र नहीं किया। कौन डर रहा है इस बात से? उमर फारूक। बुखारी वगैरह की वो रिवायत नाफका हंजला वाली आप बारहा सुन चुके हैं, रास्ते से कहते जा रहे हैं कि हंजला मुनाफिक हो गया, मुनाफिक हो गया। कहा अबू बकर सिद्दीक मिले, पूछा क्या बात है, तुम ऐसा क्यों कह रहे हो? कहा हम अल्लाह के रसूल सल्लम की मजलिस में होते, अल्लाह का जिक्र होता, कुरान और सुन्नत सुनते जब, तो हमारी कैफियत अलग होती, घर बार कारोबार में मशगूल हो जाते तो कैफियत बदल जाती, यही तो निफाक लग रहा है, यहाँ अलग वहाँ अलग, दोरंगी। कहा यह कैफियत तो हमारी भी होती है। साथ गए रसूलुल्लाह सल्लम के पास आए, जिक्र किया, आपने कहा कि ये इंसानी बशरी तकाजा है, हाँ, अगर तुम मेरी मजलिस में जिस तरह के रहते हो वैसे ही हर वक्त रहने लगो तो फरिश्ते तुम्हारे बिस्तरों पर और रास्तों में तुमसे मुसावा करें, वलाकिन साअतन वसाअतन या हंजला, अलग अलग औकात की अलग अलग कैफियत होती है, यही इम्तिहानी कैफियत है। लेकिन सहाबा डरते थे और यही डर उनको नेकी पर रागिब रखता था, मकसद से जोड़े रखता था, अल्लाह के लिए मुखलिस बनाए रखता था। हम पढ़ते हैं हज़रत तलहा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अशरफ मुबशरा में से, शाम में मगरिब की नमाज के बाद 7 लाख दिरहम आता है आपके पास, 7 लाख। हमारे यहाँ सोचे थोड़ी देर के लिए अपने अपने, मेरे पास कोई बड़ी रकम आ जाए तो मैं क्या करूँगा, अपने लिए अपने बच्चों के लिए क्या प्लानिंग है, जब प्लानिंग बनाएंगे तो वो 7 कम पड़ेगा। ये बेचैनी से करवट बदल रहे हैं रात में। अहलिया ने पूछा क्या बात है बेचैन नज़र आते हो? कहा उस बंदे का क्या हाल होगा जिसके घर में इतनी बड़ी रकम हो, अगर मैं इसी हाल में चला गया अल्लाह ताला ने पूछा तो क्या जवाब दूंगा? क्या फिक्र कर रहा है, सुबह होगी, अपने अंसार महाजिर गरीब दोस्तों को बुलाना, तकसीम कर देना। कहा बहुत अच्छा मशवरा दिया, तुम सिद्दीक की बेटी हो, हज़रत बकर सिद्दीक की बेटी थी, सुबह में बांटना शुरू किया, इतना बांटा कि आखिर में बीवी ने ही टोका कि कुछ घर वालों के लिए भी इसमें हिस्सा है। कहा पहले याद दिलाना था ना, अपने बारे में बाद में सोच रहे हैं, थोड़ा सा बचा था। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा के पास हज़रत अमीर मुआविया ने 1 लाख दिरहम भेजा, 1 लाख दिरहम, शाम नहीं हुई सारा तकसीम हो गया। लौंडी ने कहा कि कम से कम 1 दिरहम तो रखती आप, रोजे से थी, गोश्त खरीद लाती आप, उससे इफ्तार कर लेती। कहा पहले याद दिलाना था। ये उनका किरदार, मैं सिर्फ मिसाल दे रहा हूं। उमर फारूक कहते हैं कि अगर मुझको पूरी दुनिया मिल जाए, पूरी दुनिया, एक शहर हम खरीद नहीं सकते, और उनकी तमन्नाएं ऐसे ही नहीं हुआ करती थी, कहते थे कि पूरी दुनिया मिल जाए तो मैं जहन्नम को देखने से पहले अपने आप को जहन्नम से बचाने के लिए पूरी दुनिया को फिदिये में दे देना पसंद करूंगा। यह उनका किरदार था।
फिर ताल्लुकात में, इबादात में, मामलात में हम उनके मामलात को, उनके उनकी सीरत और किरदार को पढ़ते हैं, जानते हैं, उसको सामने रखिए और अपना मुकाबला कीजिए। आज हम गौर करें अकायद में हमारे यहाँ कौन सी शिर्क की कौन सी किस्म है जो उन लोगों में पाई नहीं जाती जो मुसलमान कहते हैं। बिदअत और खुराफात, अभी मैंने मनहजियत की बात की, अपने आप को अहलुल हदीस और कुरान और सुन्नत का मानने वाले तबका आज कहाँ जा रहा है? हमारे नौजवानों में जो बातें आ रही हैं, कोई किसी फ्रंट से मुतालिक हो जा रहा है, कोई मुनकरीन हदीस से मुतासिर हो जा रहा है, कोई ऐसे आदमी के पीछे भाग रहा है, उसको लाइक कर रहा है जो सहाबा कराम को खुलेआम तनकीद करता है, उन पर उनको बुरा भला कहता है, तमाम अहले सुन्नत वल जमात और कुरान और हदीस की वाज़े दलीलों के खिलाफ। हम आँख बंद करके देख रहे हैं, हमारी बच्चियाँ गैर मुस्लिम से शादी करके मजहब बदल रही हैं, हमारे बच्चे जो है अपने ईमान को बेच रहे हैं। अब सोचिए कि क्या हम संजीदा हैं? अपने दीन और ईमान के ताल्लुक से, तरबियत के ताल्लुक से हमें फिक्र है? जितनी फिक्र हम ये करते हैं कि हमारा बच्चा कमाने वाला बन जाए, बैंक बैलेंस वाला बन जाए, उसका मुस्तकबिल, दुनिया वाला मुस्तकबिल संवर जाए, मजबूत हो जाए, हम दुनिया से जाए तो छोड़ के जाए कुछ उनके लिए, हम सोचते हैं कि बैंक बैलेंस छोड़ के जाए। उमर बिन अब्दुल अजीज आखिरी वक्त में 11 बेटों को बुलाते हैं, कहते हैं कि तुम्हारे, मैं दुनिया से जा रहा हूँ, तुम्हारे लिए ज़्यादा दौलत नहीं। खलीफा थे, खलीफा होने से पहले अमीर थे, खलीफा बने पूरी दौलत बैतुल माल में दे दी। यहाँ एक कारपोरेटर और म्यूनसिपल काउंसलर बनता है आदमी तो गरीब झोपड़े से बिल्डिंग में आ जाता है, और वहाँ ऐसा था कि बिल्डिंग से झोपड़े में आ जाते थे। कि जिम्मेदारी दी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने और कहा कि मैं तुम्हारे लिए ज़्यादा तरका छोड़ के नहीं जा रहा हूँ। हाँ, इसकी मुझे फिक्र भी नहीं है। सोचने का अंदाज देखिए, मकसदियत लिल्लाहियत हमारे अंदर कितनी है, वहाँ कितनी थी, फ़र्क क्या है? उन्होंने कहा कि अगर तुम बुरे हो तो मैं ठीक है, ज़्यादा दौलत प्रॉपर्टी नहीं छोड़ रहा हूँ कि बुरे लोगों के बुराई में ताउन हो। तुम बुराई का इर्तिकाब करोगे मेरे तरके का, तरके के साथ, तो ये मेरे लिए भी बुरा होगा, और अगर तुम नेक सवाले हो तो मुझे कोई फिक्र की बात ही नहीं है, क्योंकि कुरान में अल्लाह का वादा है, अल्लाह हो या तवल्लत सालहीन, वो इन रूहानी वादों पर यकीन रखते थे कि अल्लाह नेक लोगों का, सवाले लोगों का जिम्मेदार है, वाली है, वो उनकी निगरानी करेगा। उनकी वफात हुई, एक बेटे के हिस्से में एक दीनार आया। रावी कहते हैं कि मैंने अपनी आंखों से देखा कि उनके बेटे लाखों दीनार में जो है कारोबार कर रहे हैं, अल्लाह ने इतनी बरकत दी। हम नेकियां, तरबियत, अकीदा, दीन की सही तालीम, इसका तरका नहीं दे रहे हैं बच्चों को, इसलिए कि हम दीन के मामले में संजीदा नहीं है। अल्लाह और आखिरत पर यकीन, ये दीन के मामले में संजीदा ना होना इसका सबब क्या है? वक्त नहीं है। इस सारे मामलात के बाद मैंने जो ये बातें बयान की, इस तनाजुर में आज मुसलमानों के हालात का जायजा लें, क्या हमें शिकवा शिकायत का हक है कि दुश्मन हमारे खिलाफ है, हमारे खिलाफ आलमी सतह पे, मुल्की सतह पे मुख्तलिफ एजेंडे और मंसूबे काम कर रहे हैं, हर मुसीबत मुसलमान के घर का पता पूछ रही है, हमारे घरों में झगड़े हैं, इंतशार है, इख्तलाफ है, जहाँ दीन के मराकिज़ हैं, मसाजिद और मदारिस, वहाँ सब कुछ ठीक ठाक और खैरियत नहीं है, हमारी बच्चियाँ, हमारे ख़ानदान मुसलसल एतराज़ात की जद में हैं, हमारे नौजवान मुसलसल शिकार किए जा रहे हैं, हम उनको समझा भी नहीं पा रहे हैं कि आपको इस्तेमाल किया जा रहा है दीन के खिलाफ। अब ऐसे में जब मुसलमानों पर कोई उफ्ताद, मुसीबत, परेशानी आती है तो फिर शिकवा शिकायत होता है। गुज़िश्ता दिनों कई मरतबा मैंने जिक्र किया, ऐसे कई पोस्ट आई, कई बातें आई ज़ुबानी गुफ्तगू में, सोशल मीडिया पे, कि ये सब कुछ हो रहा है, अल्लाह ने बद्र हुनैन में मदद की, फ़लाँ जगह मदद की, आज अल्लाह की इमदाद क्यों नहीं आ रही है? मुसलमानों के घरों पर बुलडोज़र चल रहे हैं, इस्लामी शायर पर जो है निशाने साधा जा रहा है कि पर्दा, हिजाब पर पाबंदी, खाने पर पीने पर पाबंदी, फ़लाँ चीज़ पर जो है पर पाबंदी, हमारे लिए जो है शहरियत के कानून को जो है इस तरह बनाया जा रहा है कि हम शहरी होकर भी जो है अजनबी बन जाए, अपने ही मुल्क में जो है दयार गैर हो जाइए, ऐसी बहुत सारी कोशिशें हो रही हैं और अभी ऐसे एजेंडे बाकी हैं। मुसलमान खिलौना बने हुए हैं आलमी सतह पे और मुल्क में बतौर खास। सवाल यह है कि क्या अल्लाह तबारक व तआला की मशीयत के बगैर ये कुछ हो रहा है? मैंने जो आयतें पढ़ी थी, हाँ, उस तनाजुर में ये जिक्र किया गया है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन किसकी मदद करता है। हमारा रवैया, मकसद से दूरी, उसका सबब, ये ढूंढिए। दो तीन मौजू इसमें जुड़ा हुआ है लेकिन सब मरबूत हैं कि क्या अल्लाह तबारक, हमारा जो रवैया है वो अल्लाह तबारक व तआला की मदद का तकाजा करता है
یہ اللہ رب العالمین کے غضب اور عذاب کو دعوت دیتا ہے. اگر ہم جائزہ لیں تو قرآن حدیث کی موٹی موٹی باتیں سیکھنے پڑھنے کے بعد بھی ہم کہہ سکتے ہیں کہ مسلمانوں کے مجموعی حالات اللہ کے غضب اور اس کی ناراضگی کو دعوت دے رہے ہیں، عذاب کو دعوت دے رہے ہیں. ایسے میں ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ اللہ کی مدد کیوں نہیں آتی. اللہ تعالیٰ وعدہ جھوٹا نہیں ہے، قرآن میں جگہ جگہ وعدہ کیا، وَقَانَ حَقًّا عَلَيْنَا نَصْرُ الْمُؤْمِنِينَ، مسلمانوں کی مدد کرنا ہم پر فرض ہے، ہم پر حق ہے. اللہ تعالیٰ کا کسی پر، اللہ تعالیٰ پر کسی کا حق کے واجب نہیں ہے، اس کی رحمت و فضل ہے کہ اس نے خود یہ بات کہی اپنے اوپر متعین فرمایا. اللہ رب العالمین فرمایا کہ اِنَّا لَنَنصُرُ رُسُلَنَا وَالَّذِينَ آمَنُوا فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَيَوْمَ يَقُومُ الْأَشْهَادُ. کلیئر، صاف ستھرا معاملہ کہ ہم اپنے رسولوں اور ان لوگوں کی مدد کرتے ہیں جو ایمان لائے دنیا کی زندگی میں بھی. کیا ہماری مدد ہو رہی ہے؟ اللہ تعالیٰ وہ یقیناً آج بھی ہماری مدد کر رہا ہے کہ اتنی نافرمانی اور شریعت کی مخالفتوں کے باوجود ہم جی رہے ہیں، ہم کو مواقع مل رہے ہیں، یہ بھی اس کی رحمت کا حصہ ہے. بار بار موقع دیتا ہے کہ مان لو، توبہ کر لو، اللہ کے جناب میں آ کر اپنے دل و دماغ کو گناہوں سے دھو لو، اللہ کی بارگاہ تمہارے لیے کھلی ہوئی ہے، توبہ کرنے والوں کی توبہ کو قبول فرماتا ہے. ہم اپنے رسولوں کی اور مومنوں کی مدد کرتے ہیں دنیا کی زندگی میں بھی، اور اس وقت جب اشہاد شہادتیں قائم ہوگی یعنی قیامت کے دن. یہ آیت جو میں نے پڑھی، اس آیت پر تھوڑا سا غور کیجئے، میں صرف اشارے کر سکتا ہوں، وقت اجازت نہیں دیتا کہ تفصیلی گفتگو ہو. اِنَّا کیا ہے؟ وَلَيَنْصُرَنَّ اللَّهُ مَنْ يَنْصُرُ، کہ اللہ ضرور با ضرور مدد کرتا ہے، ضرور با ضرور مدد کرتا ہے. کس کی؟ اس کی جو اللہ کی اور اللہ کے دین کی مدد کرتا ہے. وہ محتاج نہیں ہے ہمارا، لیکن یہ امتحان کے طور پر اور جزائے عمل کے طور پر عمل بتایا کہ ہم اللہ کے دین کی اگر مدد کریں گے. اللہ کہہ رہے کہ تاکید کتنی ہے، مضبوطی اس میں واو کے بعد قسم پوشیدہ ہے، مفسرین کہتے ہیں، اور پھر لام اور نون عربی والے جانتے ہیں کہ یہ تاکید کے لیے آتا ہے کہ اللہ کی قسم، اللہ ضرور با ضرور مدد کرے گا، اس کی جو اللہ کی مدد کرے گا. اسی جملے کو پلٹائیے، الٹا کر دیجئے کہ جو اللہ کے دین کی مدد نہیں کرے گا اس کی اللہ مدد کرے گا کیا؟ اب یہاں جتنے لوگ موجود ہیں، میں اپنے آپ کو شامل کر کے کہہ رہا ہوں کہ غور کریں کہ ہم اللہ کے دین کی کتنی مدد کر رہے ہیں. جتنی مدد کر رہے ہیں اتنی مدد ملے گی اللہ کی، نہیں کر رہے ہیں نہیں ملے گی. جو اللہ کے دین کی مدد کے نام پر اس دین کی مدد کرتا ہے جو بدعت ہے، خرافات ہے، اللہ کا دین ہے ہی نہیں، وہ مزید جو ہے، ہمارے ایک استاذ کہا کرتے تھے کہ اگر کوئی گٹر کے پانی سے، گٹر کہتے ہیں کہ نہیں آپ کے نالی جو جس میں گندا پانی بہتا ہے، ہاں اس سے اگر غسل کرے گا تو صفائی ہوگی کیا؟ حرام پیسے کو اللہ کے راستے میں خرچ کرے، حج کرے، ہاں یا بدعت و خرافات کو دین کے نام پر پھیلائے. آج بہت سارے لوگ یہ کر رہے ہیں، اور پھر قرآن و حدیث کو پھیلانے والوں سے دشمنی مول لے لیتے ہیں. اگر ہم بتا رہے ہیں قرآن و حدیث کی روشنی میں یہ شرک ہے، تو جو شرک میں مبتلا ہے وہ ہمارا رد کر رہا ہے. جو ایسا کر رہا ہے، شرک کو شرک کہنے سے روک رہا ہے، توحید کو داغدار بنا رہا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین میں بدعت کو شامل کر کے دین کے حلیے کو بگاڑ رہا ہے، وہ کتنا بڑا جرم کر رہا ہے. ہر ہفتہ صحابہ کے سامنے اللہ کے رسول کہتے تھے ہر نئی چیز دین میں بدعت، ہر بدعت گمراہی. صحابہ کرام بدعتی تھے کیا؟ اس سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو دین کی بنیاد اور دین کے مصدر کو صاف ستھرا رکھنے کی کتنی زیادہ تنبیہ فرمائی ہے کہ اس کو داغدار نہ ہونے دیا جائے، دین کو خالص رکھا جائے. تو اللہ مدد کرتا ہے اس کی جو اللہ کی مدد کرتا ہے. پھر آگے اللہ نے اور تاکید کہ ان اللہ لقوی عزیز، یقیناً اللہ بڑا طاقت والا، قوی، قوتوں والا، عزیز، غلبے والا. حقیقت میں آج کے خطبے میں میں ان دو اسماء حسنہ کی روشنی میں گفتگو کرنا چاہتا تھا زیادہ، لیکن موقع نہیں ہے. اللہ قوی ہے، اللہ عزیز ہے. میں نے جو شروع میں سوالات اٹھائے کہ ہماری زندگی میں مقصدیت نہیں ہے. ایک مسلمان کے بارے میں اللہ کے رسول فرمائے من حسن اسلام المرء ترکہ ما لا یعنی، حسن درجے کی ہے لیکن جوامع الکلم میں، کہ آدمی کے اسلام کی خوبی یہ ہے کہ لا یعنی چیزوں کو ترک کر دے، یعنی جو بے فائدہ ہے، لغو ہے، بے مقصد ہے. آج آپ تھوڑا سا صرف اس ایک حدیث کی روشنی میں جائزہ لیجئے، ہم کتنے ایسے کام کر رہے ہیں جو لا یعنی ہیں. ہمارے نوجوان ان مسائل پہ زیادہ بحث کرتے ہیں، جھگڑے تک کر لیتے ہیں، جس کا فائدہ نہیں ہے، جو ان کے دائرے میں ہے ہی نہیں. پوری دنیا کا ایک شان مان لیے تھوڑی دیر کے لیے، صحیح اور غلط،
इससे मुसलमानों के खैर और शर का कितना ताल्लुक है, कितना अमल मुमकिन है, सऊदी अरब के ताल्लुक से, आलमी सियासत के ताल्लुक से, सियासी उमूर के ताल्लुक से। यहाँ जो तलबा वगैरह होंगे मैं उनसे बताऊँ, अभी बाज़ार बोलमा की किताबें पढ़ी, मैं हैरत ज़दा रह गया। उन्होंने कहा कि हमारे असलाफ सहाबा ताबेईन मुहद्दिसीन का एक मिजाज था, तलबा को मना करते थे कि हुकूमत और सियासत के मामलात में बिल्कुल ना पढ़े। इसलिए बाज़ उलमा ऐसे चीज़ों से अखबार को पढ़ना, अब अखबार को पढ़ना मना कहूँगा तो आप कहेंगे कि हालात हाजरा से जान कुछ से नावाकिफ रहने की बात की जा रही है। नहीं, आप वाकफियत हासिल करें, लेकिन उन उमूर में अपने आप को मुलव्वस ना करें जिससे आपका ताल्लुक ही नहीं। अगर आप गरीब आदमी हैं, कयामत के दिन अल्लाह पूछेगा कि आपने ज़कात नहीं दी, क्यों नहीं दी? अगर आप लंगड़े लूले ये हैं तो क्या अल्लाह रब्बुल आलमीन वो सवाल करेगा जो आप नहीं कर सकते थे कि क्यों नहीं किया? हज नहीं कर सकते थे, सवाल करेगा? नहीं करेगा। एक सहाबी इस्लाम लाए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इजाजत ली, जिहाद किया, शहीद हो गए, एक वक्त की नमाज नहीं पढ़ी। मुजरिम है, अल्लाह पूछेगा नमाज क्यों नहीं पढ़ी? नमाज उन पर फर्ज हुई ही नहीं। ऐसे ही हमारे नौजवान, और आपके कर्नाटक में ज्यादा इस किस्म की बात सुनने में आ रही है, पूरे हिंदुस्तान में चल रहा है, एक मंसूबा बनाया गया है मुसलमानों के खिलाफ शिकार करने के लिए। संभालिए नौजवानों को, जिम्मेदार आप और हम हैं, जिम्मेदाराने जमात आंखें खोले, खतरात मंडला रहे हैं। वो उन कामों में लग रहे हैं जिस जो उनसे ताल्लुक है ही नहीं जिस चीज का। पूरी दुनिया में तहरीकियत का जो मामला चल रहा है ना, इख्वानियत तहरीकियत, ये हमारे उलमाए अरब के बार उलमा बयान कर रहे हैं कि नौजवानों को उस भट्टी में झोंक दिया जो नौजवानों का दायरा कार है ही नहीं, लायानी काम है। ऐसे ही हमारे यहाँ मसाइल और मामलात में देखिए तो लायानी कामों में हमारा ज्यादा वक्त तो गुजर रहा है। तो ये जो बेमकसदियत की जिंदगी, गैर अहम चीजों पर तवज्जो देना, अहम चीजों को नजरअंदाज कर देना, ये जो शैतानी चक्कर में हम पड़े हुए हैं, इन चीजों के असबाब में से एक सबब सबसे बड़ा क्या है? जानते हुए नमाज की फर्जियत हम जानते हैं, नमाज नहीं पढ़ रहे हैं, पाबंदी नहीं कर रहे हैं, वालिदैन का हक जानते हैं, बदतमीजी कर रहे हैं, कोई समझाता कहते हैं कि हाँ ठीक है, अल्लाह ताला ने कहा है कि उफ भी नहीं कहना चाहिए, लेकिन मेरे अब्बा जरा अलग है, मैं अक्सर ये कहा करता हूँ, इसका मतलब आपके अब्बा के लिए स्पेशल कुरान की आयत या हदीस आनी चाहिए थी जो नहीं आई। आप अल्लाह को नहीं पता था कि आपके वालिद साहब जो है आपको, आपके साथ जुल्म करेंगे, फिर भी कह दिया कि उफ ना कहो। जानते हैं, मानते नहीं हैं, अपनी गलत कार्यों के लिए तावीलात करते हैं, बहाने बनाते हैं। ये जो सूरत हाल हमने इख्तियार कर रखी है कि अव्वल तो गलत करते हैं, गलत करने के बाद अपने आप को सही समझते हैं, दूसरों में तनकीद ढूंढते हैं। जब कोई मुसीबत मुसलमानों पर आती है हर कोई दूसरे पर इल्ज़ाम देता है, उलमा की गलती है, जिम्मेदाराने जमीयत की गलती है, वो कहते हैं कि आवाम की गलती है, साथ नहीं देते, ये सिलसिला एक दूसरे पर इल्ज़ाम तराशी का चल रहा है। और मैं मानता हूं कि सबकी गलती है इज्तिमाई और मजमूई तौर पर। यह गलती क्यों हो रही है? उसकी सबसे, उसकी कई वजूहात में से एक बड़ी वजह यह है कि हम अल्लाह रब्बुल आलमीन की अजमत, किबरियाई और उसकी मारिफत से बहुत दूर हैं, अल्लाह को नहीं पहचानते, कितना भी दावा करें। अल्लाह की मारिफत, उसकी जलाल और अजमत का सिक्का हमारे दिलो दिमाग में होगा तो हम उसके सामने झुक जाएंगे, उससे डर जाएंगे, और उसका ये डर, उसकी ये कुव्वत का एहसास और इल्म, उसकी ताजीम हमें उसकी फरमाबरदारी पर उभारेगी, बुराइयों से रोकेगी। ये मैं हवाई बात, काश के वक्त होता। अल्लाह की अजमत, कुरान कहता है ये ताकतवर है, अजीज है। इज्जत, अजीज का तीन माना लोगों ने, इज्जतुल इम्तिना, इज्जतुल कुव्वा, इज्जतुल कहर, तीनों की तशरीह का मौका नहीं है। कुव्वत में अल्लाह अजीज है, कोई चीज़ करना चाहे तो रोक नहीं सकता। मुसलमानों को इज्जत देना चाहे तो दुनिया का कोई अमेरिका, कोई सुपर पावर, कोई ताकत, कोई हुकूमत रोक नहीं सकती। कोई फिरौन और नमरूद हो, किसी इब्राहिम को जला नहीं सकती। ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की इज्जत है, कुव्वत इज्जत है, क्या है, इज्जतुल कुव्वा है। और इसी तरीके से इज्जतुल इम्तिना, कोई अल्लाह को मग़लूब नहीं कर सकती। ये मैंने जो पहले तशरीह की, समझ लीजिए करीब करीब हो गई, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कोई फैसला किया तो उसको उस फैसले के खिलाफ कोई कर देवे। अल्लाह रब्बुल आलमीन अगर मुसलमानों को इज्जत देना चाहे तो कोई जलील कर सकता है, जलील करना चाहे तो कोई इज्जत दे सकता है, बीमार करना चाहे तो कोई शिफा दे सकता है। ये चीज़ें तशरीह, अल्लाह के नामों को जाने तो वो लोग जो कब्रों पर, मज़ारात पर और दूसरे दरों पर जाके झुकते हैं अपने मसाइल को हल करने के लिए, वहां से उम्मीदें वापस करते हैं। अल्लाह को पहचान ले तो अल्लाह के दर के अलावा कहीं ना जाए, कहीं उम्मीद ना रखें, किसी और पर भरोसा ना करें। इज्जत कहर,
पूरी कायनात पर उसकी कुव्वत और गलबा उसका निफाज है, एक पत्ता भी उसकी मशीयत के बगैर नहीं सकता। इज्जत कहर का नाम माना करीब करीब वही है जो अलजब्बार का एक माना है अल्लाह के नामों में से। वो कवि है, अजीज है, कैसा कवि, कितना बड़ा। कुरान कहता है वल अर्ज कब्ज़तुहु जमीअन यौमल क़ियामा, कि क़यामत के दिन पूरी जमीन अल्लाह की मुट्ठी में होगी। वस्समावातु मतवियातुन बियमीनी, सारे आसमान अल्लाह के दाहिने हाथ में लिपटे होंगे। बुखारी मुस्लिम की हदीसों में है कि क़यामत के दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन सात पूरी जमीन को अपनी मुट्ठी में पकड़ लेगा और आसमानों को अपने दाहिने हाथ में लपेटेगा और कहेगा अनल मलिक ऐना मुलुकुल अर्ज, मैं बादशाह हूं, जमीन के बादशाह कहाँ हैं, आज सिर्फ मेरा इख्तियार चलेगा। हमने पढ़ा हज़रत मूसा ने जब दीदार इलाही का मुतालबा किया, अल्लाह ने कहा तुम नहीं देख सकते, फलम्मा तजल्ला लिल जबल जअलहु दक्का, लेकिन जब पहाड़ के सामने तजल्ली फरमाई तो उसे रेजा रेजा कर दिया। अल्लाह की अजमत का अंदाज़ा लगाइए। हम आयतुल कुर्सी पढ़ते हैं, एक एक जुमला उसका अल्लाह की अजमत बयान करता है। मन ज़ल्लज़ी यशफ़ऊ इंदहू इल्ला बिइज़्निही, कौन है जो अल्लाह के सामने बगैर उसकी इजाजत के किसी की सिफारिश कर सके। अल्लाह की अजमत का अंदाजा लगाए, कोई कायनात की हस्ती, कोई फरिश्ता नबी बगैर इजाजत के बोल नहीं सकता। फैसला बदलेगा उसको, जहन्नम में मत डाल जन्नत में डाल दे। अंबियाए कराम कयामत के दिन नफसी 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 कहेंगे, मेरा नफ्स मेरा मैं मेरा क्या होगा। अल्लाह की अजमत का अंदाजा लगाइए, अल्लाह के फैसले को कोई बदल सकता है। अल्लाह कह रहा है कि अल्लाह उसकी जरूर मदद करेगा जो उसके दीन की मदद करेगा। अल्लाह कवि और अजीज है, अगर वो तुम्हारी मदद करना चाहे तो कौन है जो रोक देवे, कोई नहीं रोक सकता। और अल्लाह का वादा गलत नहीं हो सकता। अब अगर हमारी मदद नहीं हो रही है, हम परेशान हाल हैं, दुश्मनों की चालें हमारे ऊपर कामयाब हो रही हैं, हमारे अंदर इंतशार है, बेरोजगारी है, माशी मसाइल हैं, एक दूसरे के खिलाफ बुग्ज़ और इनाद है, बहुत सारी बुराइयां हैं और अजाब की मुख्तलिफ शक्लें हैं, तो इसका मतलब हम अल्लाह रब्बुल आलमीन की मदद के अपने आप को मुस्तहिक नहीं बना रहे हैं। सब कुछ जानते हैं, करते नहीं हैं। तो अल्लाह कह रहा है इन्नल्लाह लकवीयुन अजीज, ये भी ताकीद है कि अल्लाह बड़ा ताकतवर और इज्जत वाला है। वो अगर तुम्हारी किसी की मदद करना चाहे, वो वादा कर रहा है कि मदद करेगा उसकी, जिसकी जो दीन की मदद करेगा, तो उसको कोई रोकने वाला नहीं है। आगे अल्लाह ने फरमाया कि मदद के मुस्तहिकीन की अलामतें क्या होती है, वक्त नहीं है इसलिए आगे बढ़ रहा हूँ, कि अल्लज़ीना इमक्कन्नाहुम फिल अर्ध, कि ये वो लोग हैं कि अगर ज़मीन में हम इनको कुव्वत बख्शें, हाँ ताकत देवें, हुकूमत देवें, तो क्या करेंगे, उनका काम क्या होता है, गुरूर घमंड में नहीं आते, बल्कि ये कहते हैं कि अकामुस्सलाह, नमाज कायम करते हैं, वो आतुज़्ज़का, ज़कात देते हैं। एक एक जुमला एक एक तकरीर के लायक है। नमाज हम सब जानते हैं उसकी अहमियत, फ़ायदे, छोड़ने के नुकसानात, उसकी फर्जियत और कितनी ज़बरदस्त है। सहाबा और बाद के दौर में बेनमाजी को मुसलमान समझा ही नहीं जाता था। हनाबिला और अरब के आज बहुत सारे उलमा कहते हैं कि अगर एक आदमी जानबूझकर नमाज छोड़ता है फर्जियत को मानते हुए, एक्सेप्शन मानते हैं कबीरा गुनाहों से इसका, कि छोड़ता है तो वो काफिर होगा, उसको मुसलमानों के कब्रस्तान में दफन नहीं करना चाहिए, मुसलमान बाप के तरके में उसको हिस्सा नहीं मिलना चाहिए, मुसलमान बीवी को उससे तलाक ले लेना चाहिए जो नमाजी नहीं है। ये अरब लोगों को पता चल जाए कि एक आदमी मरने वाला नमाजी नहीं था तो बोलते हैं कि मुसलमान ने कब्रस्तान में नहीं, रिश्तेदारों को बोलते हैं किसी खड्डे में जाके फेंक के आ जाओ। ये मैं ये नहीं कह रहा हूँ उनका ये बिल्कुल मौक़िफ 100% दुरुस्त है, उसमें गुफ्तगू की मसले मसाइल के एतबार से गुंजाइश हो सकती है, लेकिन इससे नमाज की अहमियत का अंदाज़ा लगाए। इस सियाक में जो हम पढ़ रहे हैं, जो आयत मैंने पढ़ी कि अल्लाह मदद करता है, तो मदद के एतबार से नमाज की अहमियत क्या है, कि अल्लाह तबारक व तआला नमाज को जो अल्लाह की रसूल इबादत है और अल्लाह से ताल्लुक की सबसे बेहतरीन शक्ल है, जिसका हुक्म अल्लाह ने हमको और आपको दिया है, ये हमारे लिए मुसीबतों में मददगार है, मदद हासिल करने का बहुत बड़ा जरिया है। कुरान ने कहा इस्तईनू बिस्सब्र वस्सला, मदद हासिल करो किससे, अस्सब्र से, अस्सलात से, नमाज और सब्र से। आजकल जब हम बताते हैं कुछ जो मौजूदा दौर में कि नमाज तकवा, अल्लाह ताला कहता है वमन यत्तकिल्लाह यजअल्लहु मखरजा, जो तकवा इख्तियार करेगा हर मुसीबत से निकलने की राह अल्लाह पैदा कर देगा, व यरज़ुकुहु मिन हैसु ला यहतसिब, और ऐसे रास्तों से रोज़ी देगा कि वो गुमान नहीं कर सकता, वमन यतवक्कल अलल्लाह फहुव हस्बु, जो अल्लाह पर तवक्कुल और भरोसा करेगा अल्लाह उसके लिए काफ़ी है हर मुसीबत के लिए। जब ये इस किस्म की बातें बयान करते हैं तो लोग सवाल करते हैं इसका इससे क्या ताल्लुक,
हमारे सियासी मसाइल हैं, सामाजिक मसाइल हैं, हमारी दीनी शायर पर पाबंदियां लग रही है, घरों पर बुलडोजर चलाए जा रहे हैं, बेकसूर लड़कों को गिरफ्तार किया जा रहा है, तो फिर इसका ताल्लुक तकवे से कैसा है? हाँ, बज़ाहिर ये रूहानी और मानवी असबाब का इनसे ताल्लुक कनेक्शन नज़र नहीं आता, लेकिन गहरा कनेक्शन है। अगर आप गौर करें तो लॉजिकल भी चीज़ें समझ में आती, अकली तौर से भी, और न समझ में भी आए तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वादा किया ना। अहदे अव्वल के मुसलमान, मैं अक्सर पेश करता हूँ ये मिसाल, हजरत फातिमा के हाथ में छाले पड़ गए चक्की पीसते हुए, खादिम मांगने गई, आप नहीं मिले, वापस आ गई, रात में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बुखारी की रिवायत है, लंबी रिवायत, आप सब सुन चुके हैं, हज़रत अली और हज़रत फातिमा बिस्तर पे थे, कहा रुके रहो, और फिर आपने कहा कि तुम खादिम का मुतालबा कर रही थी, क्या मैं तुम्हें ऐसी चीज़ ना बताऊँ जो खादिम से बेहतर हो, ग़ुलाम से बेहतर हो? हाँ, जब बिस्तर पर सोने के लिए आओ तो सुबहान अल्लाह 33 मरतबा, अल्हम्दुलिल्लाह 33 मरतबा, अल्लाह अकबर 34 मरतबा पढ़ो। मैं अक्सर कहता हूँ समझाने के लिए कि बताइए कि आज हमारे घर की ख़वातीन, हमारी वालिदा या अहलिया बोले कि वाशिंग मशीन ले आओ, हाँ फला मिक्सर मशीन ले आओ, और आप कहें कि सुबहान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ लो, तो वो क्या जवाब देगी? वो क्या जवाब देंगी वो फातिमा, फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, उन्होंने क्या जवाब दिया? एक्सेप्ट किया, कबूल किया। हाँ, ये अल्लाह का जिक्र, ये इबादत बंदे को नफ्सियाती रूहानी कुव्वत अता करती है, बरकत का ज़रिया बनती है, मुसीबतों का सामना करने का हौसला पेश करती है, अल्लाह रब्बुल आलमीन की जानिब से रोज़ी में और दूसरी चीज़ों में बरकत के असबाब मुहैया करती है। अल्लामा इब्ने कय्यिम रहमतुल्लाह ने अल्लाह के जिक्र के 100 से ज़्यादा असबाब फ़वाइद जिक्र किए हैं, और मैंने जैसा कि कहा कि अगर गौर करेंगे तो इन सब चीज़ों के लॉजिक समझ में आएंगे। जब हम तक़वा इख्तियार करेंगे तो इख़लास आएगा, एक दूसरे की मदद करेंगे, हमारे झगड़े शिकवे ख़त्म होंगे। मुत्तकी परहेज़गार कौन होगा जो मुसलमान मुसलमानों को नुकसान पहुँचाए, बुग्ज़ इनाद रखे? नहीं, तकवा होगा तो दोस्ती होगी, तकवा होगा तो ताउन होगा, ताउन होगा तो बरकत होगी, एक दूसरे की मदद होगी, ताकत होगी, इत्तेहाद होगा, जिसके लिए हम बहुत सी कोशिशें कर रहे हैं और नाकाम हैं। ये कोशिश उसी वक्त कामयाब होगी जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मनहज के मुताबिक काम किया जाए। तो बहरहाल वक्त नहीं है, जायद हो गया, कि जो लोग नमाज कायम करें, नमाज से अल्लाह से ताल्लुक होता है, नमाज हमारी मदद का बहुत बड़ा सबब है। हाँ, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा है कि इससे मदद मांगो, परेशानी है नमाज से मदद लो। वो आता उस ज़कात, और ज़कात अदा करते हैं, इससे बंदों से ताल्लुक़ होता है, उनकी ज़रूरत पूरी होती है, उनकी दुआएं मिलती हैं, और इससे बहुत सारे फ़ायदे, अल्लाह का एक फरीज़ा है। उसके बाद अल्लाह ने कहा वह अमरु बिल मारूफ़ व नहु अनिल मुनकर, और नेकी का हुक्म देते हैं, बुराई से रोकते हैं। ये मुसलमानों की इज्तिमाई ज़िंदगी के लिए अमल तनफ़ुस के जैसा है, सांस लेने जैसा। जिस समाज में नेकी का हुक्म देना और बतौर ख़ास बुराई से रोकना बंद हो जाता है, वहाँ अल्लाह का अज़ाब आता है। उम्मुल मोमिनीन हज़रत उम्मे हबीबा ने जब आपने याजूज माजूज का जिक्र किया कि ऐसा ऐसा होने वाली, मिना मिन शर्रिन कद इख्तरब वाली हदीस पढ़िए बुखारी की, तो पूछा कि क्या अनाहलको वफीन सालेहून, क्या हम हलाक होंगे या अनोहलको, हम हलाक किए जाएंगे जबकि हमारे दरमियान नेक लोग भी होंगे, अच्छे लोग होंगे, फिर भी हलाकत आएगी, अजाब आएगा? तो आपने फरमाया नाम इज़ा कसर अल खबथ, हाँ जब बुराइयाँ आम हो जाए, बुराइयाँ आम हो जाए और बुराइयों से रोकने वाले ना रहें, वही हम लोग गैर संजीदा हैं। हाँ, आजकल पहले हम आम जिंदगी में देखते थे, अब यहाँ क्या हाल है पता नहीं, कि अगर मोहल्ले के छोटे बच्चे कुछ गलती करते थे तो बुज़ुर्ग उसको टोकते थे, बोलते थे, और घर के लोग बुरा नहीं मानते थे, बड़े को बड़ापन देते थे कि वो कह रहे हैं सही कह रहे हैं, तरबियत होती है मस्जिद में घर में। अब तो ऐसा हो गया कि स्कूल में टीचर ने छड़ी मार दी तो उससे झगड़ा करने के लिए अहले खाना चले जाते हैं कि क्यों मारा, मतलब मेरे बच्चों को तादीब मत सिखाओ, मालूमात दे दो, डिग्री के लिए भेजा है, अदब सिखाने के लिए, तरबियत के लिए नहीं भेजा। तो हम अपने इन मामलात में संजीदा नहीं हैं कि अपने घर के लोगों को, अपने आप को जो है उस काबिल बनाएं कि अल्लाह की मदद के मुस्तहिक बने। बुराई से रोकने वाला ये मादा दिन ब दिन इतना कमज़ोर हो गया कि एक बड़ा आदमी छोटे आदमी को टोकने से, बोलने से डरता है कि अगर मैं इसको बोलूँ कि तू गलत कर रहा है तो ये बदतमीजी से पेश आएगा, ये दुश्मनी करेगा, नुकसान पहुँचाएगा। ये थोड़ी तफसील के मुतकाजी थे, लेकिन आप हजरात मुझसे बेहतर अहले इल्म से सुनते हैं, पढ़ते हैं। हाँ, ये मदद के असबाब जो अल्लाह के रसूल अल्लाह ताला ने बताए, नमाज कायम करते हैं, ज़कात देते हैं, नेकियों का हुक्म देते हैं, बुराइयों से रोकते हैं। नेकी का हुक्म और बुराई से रोकने वाला, बुराई से रोकने वाला पहलू इस वक्त मुसलमानों में इंतहाई इंतहाई कमज़ोर है, यहाँ तक कि जो लोग दीन का काम करते हैं, अब एक हुकूमत और हुकूमत कायम करने और सियासी दीन की बात करते हैं, वो कहते हैं शिर्क की बात मत करो, इख्तलाफ होगा,
फातिहा पढ़ो के ना पढ़ो, दरूद पढ़ो के मत पढ़ो, मीलाद पढ़ो के ना पढ़ो, दीन कायम कर दो, उनकी अकल कहाँ मारी गई? हैरत होती है जब आप दीन कायम करने की बात करते हो। तो मेरा सवाल ये है, कौन सा दीन कायम करना है? आप कहते हो कि अल्लाह ने अंबिया को हुक्म दिया नाकीमुद्दीन वाला तफरकुफी, टाइम नहीं है इसलिए ये बहुत ही इख्तिसार से कि अंबिया को अल्लाह ने कहा दीन कायम करो, इकामत दीन, तो क्या अंबियाए कराम को ऐसे दीन को कायम करने का अल्लाह ने हुक्म दिया जिसमें शिर्क हो, खुराफात हो? आप कह रहे हो शिर्क करो कि ना करो, एक हो जाओ। अबे शिर्क के साथ इत्तेहाद कहां से आएगा? सबसे बड़ी बुनियाद इख्तलाफ की तो शिर्क है, उसके बाद बिदअत और खुराफात है। तो मनहज ही सही नहीं किया और दावत का काम कर रहे हैं, दीन को फैलाने का काम कर रहे हैं। अभी मैं कशफ शुबहात के दुरुस दे रहा हूं, उसमें शारहीन की रोशनी में मैंने बयान किया कि आज हमारे यहां ऐसे ऐसे आलम इस्लाम में बड़े बड़े लोग हैं जिन्होंने कुरान की तफसीरें लिख ली, मुफक्किर इस्लाम और न जाने क्या क्या उनका अलकाब बयान किए जाते हैं, लेकिन ला इलाहा इल्लल्लाह के कलमाए शहादत की बुनियाद का सही मफहूम उन्होंने समझा ही नहीं है, लोगों को गलत माना बताया। वो अहले तसव्वुफ हो या तौहीद हकमियत वाले लोग हों, ला इलाहा इल्लल्लाह जो इस्लाम की बुनियाद है उसी का गलत माना बता रहे हैं। लिहाजा खुलासे के तौर पर मैं आखिरी बात आखिरी जुमले में कहूंगा कि अपनी जिंदगी के मकसद को हम समझें, उस मकसदियत को वलयंसुरन अल्लाहु मयंसुरहु में जो हमने कहा ना पहला कि अल्लाह उनकी मदद करता है जो उसके लिए, तो उसमें यह आ गया कि अल्लाह के दीन की मदद करते हैं, मतलब अल्लाह के लिए काम करते हैं इखलास के साथ, रियाकारी दिखावा शोहरत तलबी के लिए नहीं, दुनिया के मकासद के लिए नहीं, फोटो खिंचवाने और रिपोर्ट बनवाने के लिए नहीं, बल्कि अल्लाह के दीन के लिए। ये कहां से आएगी ये बात? अल्लाह की तौहीद और इखलास से। तो सबसे पहले अपनी मकसदियत को, अल्लाह रब्बुल आलमीन की अजमतों की बुराई को समझें, दुरूस मुकर्रर करें अपने नौजवान अपने घर वालों के लिए, खवातीन और बच्चियों के लिए। हाँ, उलमा से खिदमत हासिल कीजिए, काबिल उलमा को अकीदे और मनहज के दुरूस का सिलसिला जारी कीजिए। शेख मोहम्मद अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह की तहरीक की एक बरकत है, सऊदी अरब में आज मस्जिद मस्जिद में जो दुरूस होते हैं ना, हमारी तरह बड़ी बड़ी कॉन्फ्रेंसें प्रोग्राम नहीं करते, लेकिन उनके यहाँ आम आदमी भी अकीदे के मामले में आपको मजबूत नजर आएगा, अल्लाह से डरने वाला नजर आएगा। वो काजी की अदालत में अगर पेश हो, चोरी की है उसने, उससे कहेगा काजी अगर कि कसम खाओ कि तुमने चोरी नहीं की है, तो वो कहेगा कि नहीं नहीं मैं अल्लाह की झूठी कसम नहीं खा, हाथ कटवा लेगा, अल्लाह की झूठी कसम नहीं खाएगा, इसलिए कि उसके दिल में अल्लाह की अजमत है। ये अजमत अपने अंदर पैदा करने की कोशिश करें, अगर ये बात आ गई तो हम अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए दीन की मदद करने वाले बनेंगे, हमारे अंदर इखलास आएगा, तौहीद और तौहीद के तकाजों को पूरा करने का जज्बा आएगा। और जिस दिन ये जज्बा आ गया, दुनिया की कोई ताकत, जैसा कि मैंने कहा कि किसी नमरूद की आग हमको किसी इब्राहिम को जला नहीं सकती, जैसे वैसे हमको दुनिया की इस्लाम दुश्मन ताकतें नुकसान नहीं पहुँचा सकती, इल्ला ये कि अल्लाह ताला आजमाइश के तौर पर हमको कुछ मुसीबतों में मुब्तला करें, लेकिन ऐसी सूरत में जिल्लत नहीं होगी। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि वो हमें सही दीन को समझने, उसके तकाज़ों को पूरा करने की तौफीक अदा फरमाएँ। दीन के सही मनहज को आज हम अपने और अपने हलकों में मुसलमानों में आम कर सकें, इसकी हमें पूरी जद्दोजहद करनी चाहिए। अल्लाह तबारक तआला इसकी तौफीक अदा फरमाएँ और इस तौफीक के साथ दुनिया और आखिरत की हर मुसीबत और फितने से अज़ाब से महफूज रखे। अक़ूलु क़ौली हाज़ा वअस्तग़फिरुल्लाहि वलकुम वसाइरिल मुस्लिमीन वसल्लल्लाहु अला नबीयिना मुहम्मद बारकल्लाहु लना वलकुम फिल क़ुरआनिल मजीद वनफ़ाना वइयाकुम बिल आयातिल हकीमीन इन्नहु तआला जवादुल करीम।